तो ये है हैवेल्स का विंडस्टॉर्म 500 जो स्टैंड फैन है बड़ा वाला। तो आइए दिखाते इसका फीचर्स क्या क्या है। ये हमने लोकल मार्केट से ख़रीदा है। इसका जो फीचर्स है मतलब ये घर में ही था तो इसको अभी तक सेट नहीं किया गया, तो आज हम आपको सेट करके भी दिखाएंगे। पूरा का पूरा जो ये है ये पूरा पैक करके रखा हुआ है। तो यहाँ पे देखिए इसका जो फीचर्स यहाँ पे लिखा हुआ है 3 स्पीड कंट्रोल, मतलब 3 स्पीड जो होता है 1 2 3, ये 3 स्पीड कंट्रोल आपको मिलेगा। और इसका 1400 आरपीएम पर मिनट। आरपीएम का मतलब होता है रेवोल्यूशन, जो आपका घूमने का जो क्षमता होता है, ये जो घूमता है वो पर मिनट में आपको 1400 बार घूमेगा। ये इसका ये स्पीड होगा। मोटर का कैपेसिटी वो होता है। और अट्रैक्टिव बाई कलर मेटेलिक फिनिश, ये कुछ नहीं, इसका जो कलर है बस यही बोल रहे हैं, बाई कलर मेटेलिक फिनिश है इसमें। और यहाँ पे लिखा हुआ पावरफुल एनर्जी एफिशिएंट हेवी ड्यूटी मोटर, टेलीस्कोपिक हाइट एडजस्टमेंट फ्रॉम 1060 mm टू 1260 mm, मतलब 200 mm आप इसको ज़्यादा एडजस्ट कर सकते हो। जो ये जो हाइट है ये आपको 1060 हाइट में मिलेगा। और यहाँ पे जो स्क्रू है इसको अगर आप खोल देंगे, ये बाद में हम दिखाएंगे आपको, तो ये और 200 mm ज़्यादा ऊपर उठ जाएगा। और यहाँ पे लिखा है यूनिक एरोडायनामिकली डिज़ाइन 3 लिप मेटल ब्लेड फॉर एक्सटर्नल एयर थ्रस्ट, मतलब इसका जो ब्लेड है ये ऐसे एरोडायनामिक डिज़ाइन किया गया है कि पीछे का और बाहर का जो हवा है, जैसे सोचिए कि ज़्यादातर पंखा ऐसा होता है कि पीछे से हवा खींच के आपको सामने में देता है। ये ऐसा होगा कि ये साइड से भी हवा को घुमा के खींचेगा और फ्लो सामने आएगा, वो होता है एरोडायनामिक। तो जिस पंखे में जितना एरोडायनामिक ज़्यादा होता है वो एयर का सर्कुलेशन उतना अच्छी तरीके से कर सकता है। और यहाँ पे जो गारंटी लिखा हुआ है देखिए, ये 2 ईयर्स का गारंटी है। का जो फीचर्स है वो भी हम दिखा देते हैं आपको। ये देखिए ऊपर से साइड वाला जो पोर्शन होता है वो ऐसा फिनिशिंग में आता है। ये हैवेल्स का कुछ ट्रेडमार्क वगैरह कुछ लिखा गया है, यहाँ पे बारकोड और बाकी सब दिया गया है। और इलेक्ट्रिक पेडेस्टल फैन विंडस्टॉर्म इसका वर्सन है। चारकोल ग्रे इसमें कलर है। और नेट क्वांटिटी 1, यहाँ पे प्राइस 4445 टाइप किया हुआ है, प्रिंट किया हुआ है। जो इससे हमको कम पड़ा है वो भी हम बताएंगे। और एक्चुअली अमेज़न और फ्लिपकार्ट में हमको अभी प्राइस पता नहीं है, क्योंकि ये जो वीडियो है ये वीडियो मैं साधन बना रहा हूँ। तो आप लोग ज़रा सा देख लीजिएगा इसका जो नेम है, नेम सर्च करके। और वीडियो के एंड में हम आपको प्राइस बता देंगे, तो देखते रहिए। अब इसको हम खोल के सेट करेंगे पूरा का पूरा, वो भी हम आपको दिखाएंगे इसको कहाँ पे लगाना है। तो चलिए दिखाते इसका अंदर क्या क्या है आप लोगों को।
देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको कैसे लगाना है पूरा का पूरा। अब देखिए जो प्रोडक्ट निकला है वो बस इसका अंदर ये एक कार्टून, पहला कार्टून, ये हो गया दूसरा कार्टून, और ये है उसका स्टैंड, जो कि मुझे लगता है इसके ऊपर और एक होगा कुछ समथिंग, और यहाँ पे है, ये है मोटर। तो चलिए इस पहले मोटर को हम निकालते हैं इसके अंदर से। ये देखिए इसका पीछे लो, मीडियम, हाई एंड ऑफ, 3 जो स्विच दिया गया है और बस ऐसे ही है। ठीक है, इसका किसी तरफ भी आप इसको घुमा सकते हैं। तो ये पीछे ऐसे सेट होगा और यहाँ पे सामने हम सेट करेंगे पंखा। चलिए इसको साइड में रख के आप देखते दूसरा क्या है हमारे पास। तो इसमें सेट होगा ये जो दिया गया है बोल्ट पीछे से, स्टैंड यहाँ पे होगा, ऐसे बैठेगा। ये जो पीछे वाला हमारा था ये हम ऐसे सेट करेंगे। तो आप देख सकते हैं इसको कैसे लगेगा, ये ऐसे सेट होगा और यहाँ पे थोड़ा सा और उठ के यहाँ पे पंखा स्टैंड होगा। तो चलिए इसको भी हम साइड में रख देते हैं फिलहाल के लिए। तो ये शायद फ्रंट साइड होगा, क्योंकि यहाँ पे जो बॉन्डिंग है ये पे देख रहे हैं कि ये साइड बैक साइड होगा और ये साइड फ्रंट होगा। और इस चीज़ को जो इसका डिज़ाइन है इसी चीज़ को एरोडायनामिक बोला जाता है। तो इसका जो नीचे वाला ये पोर्शन है, ये पोर्शन यहाँ पे जाएगा, तो इसको हम पहले खोल लेते हैं। और आपको ध्यान रखना है कि ये जो चीज़ है इसको ये नीचे ही लगाना है, इसको ये ऊपर नहीं लगाना है। ये पंखा जो होता है, सीलिंग फैन, टेबल फैन, ये सब सेट करना बहुत इजी होता है। अगर आप ये खुद से सीख लें कि कैसे सेट करना है तो आपका जो मैकेनिक कॉस्ट होता है ये सब चीज़ के लिए वो कम हो जाता है। जो इसको आप डाल दीजिए, पहले थोड़ा थोड़ा सबको लगा लीजिए। तो ये आप देख सकते हैं कि एकदम अच्छे तरीके से सेट हो चुका है। और ये जो पोर्शन है इसको यहाँ पे लगा दीजिए। फिर ये वाला पोर्शन जस्ट यहाँ पे लगा दीजिए। यहाँ पे देखिए वही चीज़ दिखाया गया है। ये जो स्टैंड है उसके ऊपर जो ये वाला जो पोर्शन है इसको सेट कीजिए और ये ढक्कन, इसको ऐसे सेट कर हो गया। ये नीचे वाला पोर्शन हो गया। अब ये ऊपर वाला पोर्शन हम सेट करेंगे। तो अब ये जो पोर्शन है ये आपका
ऐसे सेट होगा ऐसे। तो इसके लिए पहले ये जो स्क्रू है ये खोलना पड़ेगा, फिर यहाँ पे ये तीनों जो जगह है, यहाँ पे एक है, यहाँ पे एक है और पीछे एक है, ये तीन यहाँ पे सेट होगा। चलिए इसको खोल लेते हैं। ये जो रेंज है 10 नंबर का रेंज, 10 और 11, 10 नंबर और ये 11 नंबर। 11 नंबर से थोड़ा सा हल्का हो रहा है, तो ये 10 नंबर का चाहिए आपको इसको खोलने के लिए। तो ये देख सकते हैं कि ये सब कुछ हमने खोल लिया है, अब इसको सेट करना है। पहले आपको इसको घुमा के यहाँ पे जो होल है, ये होल आप सेट कर लीजिए। ये होल पॉइंट पे आना चाहिए। उसके बाद एक एक करके लगा लीजिए। पहले किसी एक को टाइट मत कीजिए, तीनों एक साथ लगाइए, उसके बाद टाइट कीजिए। ये हम अच्छी तरीके से तीनों तरफ का टाइट कर दिया है। आप जो है इसको डिज़ायरेबल हाइट देना है कि कितना हाइट हम देंगे। तो आप इसको अगर ऐसे ऊपर खींचेंगे तो ये जाएगा नहीं, तो इसको थोड़ा थोड़ा ऐसे घुमा के ऊपर ले जाना पड़ेगा। अगर ये ऊपर नहीं जा रहा है तो यहाँ पे 3 चीज़ करना पड़ेगा आपको। पहले ये जो बोल्ट है यहाँ पे, ये बोल्ट आपको लूज़ करना पड़ेगा, ऐसे लूज, तो ये थोड़ा सा लूज हो जाएगा। और दूसरा ये वाला जो पोर्शन है इसको भी आपको लूज करना होगा, तो ये आसानी से ऊपर उठ जाएगा। आगे इसका लास्ट हाइट, और ये जो हाइट है इसको 200 mm लिखा हुआ था कि ये 200 mm का है, ये आप ज़्यादा एडजस्ट कर सकते हैं। अब इसका जो नॉब है ये पीछे रहना चाहिए, क्योंकि ये आप यहाँ पे आपका पंखे का जब ये आप लगाएंगे तो यहाँ पे ये टच हो सकता है। अगर इसको आप नीचे करेंगे तो यहाँ पे टच हो जाएगा, तो ये पीछे होगा। इसको हम इस सामने की तरफ घुमा देंगे। सामने की तरफ घुमाने के बाद जो सबसे पहला काम आपका होगा, इसको टाइट करना है। ये वाला जो स्क्रू है इसको आप टाइट कर लीजिए। उसके बाद ये जो स्क्रू है इसको टाइट कर लीजिए। अब जो करना है इसको सेट करना है। पहले ये वाला जो ये सामने लगेगा, ये वाला जो होगा पीछे का होल, ये यहाँ पे सेट होगा। ये जो 4 होल देख रहे हैं, ये 4 होल ऐसे सेट होगा। इस होल में सेट होना है, यहाँ पे नहीं, यहाँ पे सेट होना है। ये जो छोटा होल है यहाँ पे सेट होना है। तो इसके लिए पहले हम इसको खोल लेते हैं। इसमें 2 स्क्रू दिया गया है, एक ये छोटा वाला और ये भी छोटा वाला। तो इसका जो शाइनी पोर्शन है इसको बाहर रखना है, ये वाला, और ये जो पोर्शन है इसको अंदर रखना है। और ये दोनों तरफ रहेगा ऐसे, एक अंदर एक बाहर। जो एक है, एक हम यहाँ पे छोड़ देंगे और ये एक ये हम इसके साथ साइड में रख लेंगे। ये दोनों सेम चीज़ हम सब में करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं, ये हमने पूरा सेट कर दिया है। एक एक ये जो पैसा है ये अंदर हम पहले डाल देंगे, उसके बाद ये वाला पोर्शन हम डाल देंगे। और इसका ये वाला जो पोर्शन होगा वो टॉप पे होगा। और इसका ऊपर वाला 2 हम स्क्रू लगा देंगे।
ये वाला, ये अंदर का पोर्शन है, तो ये अंदर का पोर्शन है, ये बाहर का पोर्शन, ये बाहर। अब इसका ये वाला जो पिन है इसको हम खोल लेंगे। तो ये वाला जो पोर्शन है इसको हम ऐसे दबा के थोड़ा सा सीधा कर लेंगे। अब इसको हम सेट करेंगे। ये जो 2 स्क्रू है, ये 2 स्क्रू टाइट करना होगा। ये 2 स्क्रू टाइट करने से ये बैठ जाएगा। और यहाँ पे जो फंक्शन है, यहाँ पे देखिए, ये 2 पोर्शन, यहाँ पे एक सरफेस है काट किया हुआ, और यहाँ पे एक सरफेस काट किया हुआ है, और बाकी का ये सरफेस ये देखिए ये राउंड है। तो हम लोगों को स्क्रू जो टाइट करना होगा ये दोनों सरफेस पे टाइट करना होगा। और अगर आप इसको ज़्यादा कर देंगे तो ये पीछे लग जाएगा। तो आपको देखना होगा कि ये जो स्क्रू है यहाँ पे बैठेगा, और ये जो स्क्रू है और इस साइड में बैठेगा। ये जो पिन है, पिन आपको यहाँ पे लगा देना है, ताकि बाई चांस ये छूट जाए तो पिन से अटक जाएगा। तो अब आप इसको सीधा कर लीजिए, फिर पिन से एकदम फिक्स कर दीजिए और यहाँ पे टाइट कर दीजिए। तो ये देखिए ये सेट हो चुका है। अब ये नहीं घूमेगा, और इसके एकदम जस्ट इसका एकदम साइड में इसको सेट करना है, ताकि ये पीछे का जो पोर्शन है खाली रहे, ये ऐसे कहीं पे टच ना हो। और फिर जो आपको करना है, यहाँ पे जो ये है इसको थोड़ा सा पलट देना है इस तरफ और इस तरफ, ताकि ये बाहर ना आ पाए। ये आपको साइड में सेट करना है। इसके अंदर देखिए 2 पोर्शन होगा। इसका अंदर ये एक चैनल है और यहाँ एक चैनल है। तो ये जो चैनल होगा पीछे वाला, ये पीछे वाला चैनल इसके ऊपर लगेगा, इसके ऊपर, मतलब ये पीछे वाला जो चैनल है, पीछे वाला चैनल आपको यहाँ पे लगाना पड़ेगा। अगर दिक्कत है तो इसको थोड़ा सा हल्का कर लीजिए, थोड़ा सा ढीला कर लीजिए। तो देखिए इसको हमने सेट कर लिया है पीछे वाला, और ये जो पोर्शन है ना ये थोड़ा सा ढीला रखिएगा, क्योंकि और एक जो आपको है वो भी इसके अंदर सेट करना पड़ेगा। तो इसको थोड़ा सा लूज छोड़ दीजिए। इसको पहले इसको टाइट मत कीजिए, पहले थोड़ा सा इसको लूज छोड़ दीजिए। इसको हटा दीजिए। फिर ये पोर्शन एकदम सेट करके पहले ऊपर लगाइए, ऊपर से नहीं होगा तो आप नीचे से भी सेट कर सकते हैं इसको। ये देखो ये हो गया सेट। एक बार चेक कर लीजिए पूरा का पूरा एकदम सेम फिटिंग्स पे आया है कि नहीं। उसके बाद इसका जो नीचे वाला स्क्रू है ये वाला टाइट करना होगा। ये जो पंखा है अब ये हो चुका है तैयार, पूरा का पूरा फिटिंग्स हो चुका है। अब हम देखेंगे इसका स्पीड कितना है।
और पीछे का ये बटन ऑन कर दीजिए। ये देखिए ये सबसे लो पे है, अब इसको हम डालेंगे हाई पे। दिखा दे कितना हवा हो रहा है इसमें। इसका जो हवा है वो काफ़ी हद तक सेटिस्फाई हो रहा है मुझे, क्योंकि इसका बहुत ज़्यादा नॉइज़ भी नहीं है और स्टेबिलिटी जो है स्टेबिलिटी भी एकदम ठीक ठाक है, आप देख सकते हैं। और हवा भी काफ़ी अच्छा आ रहा है। और इसका जो प्राइस पड़ा है लोकल मार्केट में वो हमारा पड़ा था 2800 लगभग। तो अगर आप बाज़ार से आपको 2800 मिल जाता है या फिर फ्लिपकार्ट अमेज़न से कम में मिल जाता है तो आप वहाँ से ही प्राइस परचेस कर सकते हैं, नहीं तो लोकल मार्केट से भी आप परचेस कर सकते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नया वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।